ये वाला दर्द है आपको ना ज्यादा, और इधर है यार, हाँ ये भी दर्द है आपको, ठीक है। एक साइड में थोड़ा सा ये ना वर्टिब्रा थोड़ा सा घूमी हुई है, हल्की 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 घूमे, तो इधर से उठ जाता है, तो यही दिक्कत इसमें, इसको हम लोग करेक्ट करके बिठा देंगे इसमें, ठीक है। बिठाने पे दर्द चला जाएगा। बस मुंह से खोलिए, छोड़िए, बस बस, ठीक है ना, यहाँ से लेके वहां तक पूरा आपका बैठा है, ठीक है। ये हम करेंगे, जो दबा हुआ है ना उसको खोलेंगे, ठीक है। जो आपका L4 L5 पे नस दबी हुई है उसको अभी खोलेंगे, देखिएगा, ठीक है। सांस लंबी लीजिए, छोड़िए, बस खुला ना। ये दो L4 L5 और L5 S1, इस रीजन को खोले, ठीक है। सांस लंबी, सांस छोड़िए, बस पूरा कमर तक खिंचा हुआ है इससे, चल देख रहे हैं, ये छोटा है, दाहिना वाला बड़ा है और बाएं वाला छोटा है, और ऐसे भी ढीला छोड़ दीजिए, ये करेंगे तो देखिए ज्यादा आ रहा है, ठीक है, दोनों पे, ठीक है। अभी हम लोग इसको एंकल का एडजस्टमेंट और हिप का जो एडजस्टमेंट दिए हैं, इसकी वजह से ये सीधा हो जाएगा। शरीर ढीला है, और ऊपर होइए थोड़ा, हम लोग कर रहे थे ना दोनों हाथ से ऐसे, अब देखिए पूरी तरह से ये बराबर है, ठीक है, ये देखिए पूरा बराबर है, ठीक है। ऐसे भी करने पे देखिए अब पूरा बराबर आएगा, पूरा बराबर आ रहा है, पहले छोटा बड़ा आ रहा था, अभी पूरी तरह से बराबर आ रहा है। चलिए आइए, शरीर ढीला, एकदम शरीर ढीला छोड़ेंगे, बस, ठीक है, परफेक्ट, शरीर ढीला, बस, ठीक है। बस आया ना इसमें, थोड़ा सा यहीं पे चढ़ के जिस जिस पोजीशन में दर्द हो रहा था आपको कमर में, वो चेक करिए आप, चल के चेक के, जैसे कब कब दर्द हो रहा था आपको? नहीं, चलने में तो नहीं दर्द हो रहा था, जैसे झुकने में दर्द हो रहा था, झुक के ऐसे उठेंगे ना बैठ के, हाँ, अब थोड़ा सा चेक करिए आप, हाँ बैठ के ऐसे उठेंगे ना, बैठ के उठ के दर्द महसूस होगा, हाँ अभी महसूस हो रहा है, अभी नहीं, अभी महसूस नहीं हो रहा बिल्कुल, ठीक है। अब थोड़ा सा एक बार और यहाँ आइए और झुकिए फिर से दोबारा, अभी नहीं हो रहा, पता नहीं चल रहा अब तक, बिल्कुल नहीं चल रहा पता, ठीक है।